दोस्तों आप सबने सेंटर फ्रूट्स तो जरूर खाया, लेकिन क्या होगा दोस्तों हम इस सेंटर फ्रूट्स को मिक्सर मशीन में डालकर इसे पीस डालें तो क्या इसे पीस पाएगा मिक्सर मशीन या फिर नहीं। तो चलिए देखते हैं इस एक्सपेरिमेंट को। इस एक्सपेरिमेंट में क्या है फेमस यूट्यूबर एक्सपेरिमेंट की यूट्यूब चैनल वालों ने। इस वीडियो को लाइक करना और जिन लोगों ने पहले से सब्सक्राइब कर रखा है उनको दिल से सलाम, और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब। तो दोस्तों टाइम आ गया जो आप लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। देख सकते हैं यहाँ पर सेंटर फ्रूट्स जो मिक्सर मशीन में डाल देते हैं, हम इसे चालू कर देते हैं। यहाँ पर मिक्सर मशीन इसे पीसने स्टार्ट कर दिया। तो आप देख सकते हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन में, तो इसे सेंटर फ्रूट्स को यहाँ पर पीस डाला। तो कैसा लगा वीडियो हमें कमेंट बॉक्स में बताना।